हेलो दोस्तों, आज हम बताने वाले हैं मैकबेरी डीएक्स सिरप क्या काम करती है। ये सिरप सूखी खांसी, गीली खांसी, गले में खराश, नाक बहना या फिर छींक के इलाज के लिए इस मैकबेरी डीएक्स सिरप का उपयोग किया जाता है। ये सिरप एक शुगर फ्री सिरप है जो अपोलो फार्मेसी द्वारा बनाई गई है। इस सिरप के बहुत सारे साइड इफेक्ट है, जैसे नींद आना, चक्कर आना, मुंह सूखना या फिर धुंधला दिखना। तो जब भी इस सिरप का उपयोग करें डॉक्टर की सलाह से ही करें। और वीडियो में दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर करें।